हम वापस से आ गए हैं नाइटमेयर नटाली के साथ। याद करो यार, मैंने आपको कल क्या बोला था? करो करो याद करो यार। इसका ट्रेन एस्केप अभी बाकी है मेरे दोस्त। ओह, इसका मतलब तू जो बोलता है वो करता भी है। मेरे को लगा यार ऐसे ही फालतू में बोल दिया होगा। मैं कभी भी फालतू नहीं बोलता। तो चलो यार, आप फटाफट वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और अपना गेम स्टार्ट करते हैं। ओके, कल ही हम नटाली के हाउस आए थे, हमने कार स्केप किया था, बहुत लोगों को बहुत ज्यादा मजा आया था यार। इसलिए आज हम करने वाले हैं इसका ट्रेन स्केप। तो क्या सिवा तू रेडी है? मैं तो कब का रेडी हूँ यार, तू रेडी है? और क्यों पूछ, ये भी कोई पूछने की बात है यार। ओके, अभी हमने म्यूजिक प्लेयर बजा दिया है। क्या बता नटाली यहाँ पर आ जाए? आजा ओ नटाली, आजा। आज हम ट्रेन स्केप करके यहाँ से भागेंगे, हम तो मर ही के भी यहाँ से स्केप। ओके, कुछ ज्यादा हो रहा है यार। ओके, नटाली तो यहाँ पर आ नहीं रही, तो चलो भाई अपनी यात्रा स्टार्ट करते हैं। और कुछ भी नहीं है। ओके, यहाँ पर कुछ भी नहीं है यार। नटाली कभी भी यहाँ पर आ सकती है। ये क्या है? क्रेची। मेरे को क्रेची मिली यार, इससे हम रस्सी को काट सकते हैं भाई। अभी अभी मैंने वहाँ पर नटाली को देखा, बट नटाली मेरे को देख के वापस क्यों चली गई? कुछ तो गड़बड़ है शिवा, कुछ तो गड़बड़ है। ये नटाली वापस क्यों चली गई यार? आ गई नटाली, नटाली। नटाली, ओ माय सिस्टर। ओके, मैंने सिस्टर बोला यार। आजा नटाली, आजा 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 आजा, मेरे को पकड़। चुड़ैल कहीं की भूतनी। रुको, अभी तक इसको तुम सिस्टर बुला रहे थे, अचानक भूतनी और चुड़ैल कैसे हो गई कांजो? अबे उल्लू के पट्टे, उसके हाथों में तेरे को चाकू नहीं दिखाई दे रहा यार? कौन सी सिस्टर घर में ऐसे चाकू लेके घूमती है यार? वो हमारी सिस्टर, भूल जाओ। ओके, अभी हम जाएंगे सीक्रेट रूम के अंदर। यार देखते हैं भाई इसके अंदर से हमें क्या मिलता है। इसे यहाँ से हटाओ। ओके, हमें पता है यार यहाँ पर सीक्रेट रूम है भाई, हमने कल ही इस गेम को खेला था यार, हम भूल थोड़ी जाएंगे भाई। होम स्वीट होम। यार देखते हैं यहाँ से हमें क्या मिलता है। रुको, ये क्या है? ट्रेन की। माय गॉड, मेरे को ट्रेन की मिल गया यार। ओके, और रुको, हैमर। मेरे को हैमर भी मिला यार। रुको, ये क्या है? वो भाई माइनिंग बॉम्ब। ओ भाई, वाह क्या बात है यार। ओके, हैमर को यहाँ पर छोड़ो, अभी हम बॉम्ब लेके यार इसको इस्तेमाल करेंगे। इस्तेमाल करो फिर विश्वास करो। ओके नटाली, आजा, ये ले। सॉरी बहना, नटाली बाढ़ में जा। ओके भाई, इसका काम तो तमाम हो गया। अभी हमारा हैमर अबे अंदर पड़ा है यार, चल फटाफट। ओके, मेरे को पता नहीं है यार वो कितने टाइम तक बेहोश रहेगी। अभी हम फटाफट हैमर उठाएंगे, फटाफट प्लैंक तोड़ेंगे यार। चलना भाई, चलना यार, चलना। ओके, ओके। नटाली गायब हो गई। चलो ठीक है। ओके, अभी फटाफट प्लैंक तोड़ो। वाओ, दरवाजा खुल गया। क्या मतलब कैसे? अभी मैंने इसको टपकाया था यार, ये जिंदा कैसे हो गई? कांजो, तूने इस गेम को नॉर्मल मोड में प्ले किया है यार, तभी तो भाई ये 30 सेकंड के अंदर जाग गई। ये लास्ट में हंसना जरूरी था। अगर हंसना नहीं आता है तो क्यों हंसते हो भाई? मनुष्य लग रहे हो यार, बता रहा हूँ यार। ओके, मैं भी तो हंस ही रहा हूँ यार। किसको बता रहा हूँ? ये मैंने क्या कर दिया? उसका नाम पुकारा और ये सीधी यहाँ पर आ रही है। ठीक है, बहुत हो गया यार, बहुत हो गया यार। अब मेरे को गुस्सा आ रहा है, बता रहा हूँ यार। इस बार मैं नटाली को चकमा दूंगा। नटाली, आजा इस साइड, आजा। अबे आजा ना यार, मैं यहाँ पर खड़ा हूँ, आजा। ठीक है, यहाँ पर आ रही है, इसको चकमा दे के हम यहाँ से फूट लेंगे। ये रुको, सामने वाला जो रूम है वहाँ पर रस्सी लगाई है यार, और उसको हमें कैंची की मदद से काटना है। या बट रुको भाई, नटाली भी यहाँ पर है। नटाली, ठीक है, आ रही है नटाली, आ रही है भाई। मैं चिल्ला क्यों रहा हूँ खामखा? ओके, एक बार हम नटाली को चकमा देंगे और उसके बाद उस रास्ते को काटेंगे और वहाँ से शायद हमें क्या मिलेगा? ट्रेन का टिकट। अगर वो हमें मिल जाता है ना भाई, क्या बताओ यार, ट्रेन का की ऑलरेडी हमारे पास है। अगर टिकट मिल जाए तो भाई मजा आ जाए, हमारा एस्केप हो जाएगा। नटाली, ओके, वो सामने वाले रूम के अंदर गई है, यही सही मौका है, फूट ले यहाँ से। ओके, फटाफट इस रस्सी को काटो।
ओके अभी इसके अंदर से क्या मिला क्या मिला क्या मिला की मिला मेरे को। अबे मेरे को की नहीं चाहिए था यार, मेरे को ट्रेन का टिकट चाहिए था। चलो कोई बात नहीं ठीक है। ओ मेरे को जंप स्केयर दे दिया यार, अचानक मेरे को डरा दिया नटाली। ओके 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 भाई क्या जंप स्केयर दिया मेरे को। ओके ठीक है ये की यहाँ का है क्या? नहीं। ओके ये की शायद इस वाले रूम का है क्या? हाँ हा हा। ओके ठीक है इसके अंदर से मेरे को क्या मिलता है यहाँ? ट्रेन का टिकट, माय गॉड मेरे को ट्रेन का टिकट मिला। नटाली बाय बाय। ओके मैं जा रहा हूँ। अबे ऐसे कैसे यार, ये तो ट्रेन का टिकट है यार। अभी ट्रेन का की सीक्रेट रूम के अंदर पड़ा है कंजो। मेरे को पता है यार, मैं तो नटाली के साथ मजाक कर रहा था यार। ओ ट्रेन, ओहो फटाफट टिकट दे या खुल जा खुल जा। वो कौन है? भूतिया बच्चा, ये कल भी यहाँ पर आया था यार। ये है कौन भाई, कमेंट करके बताओ मेरे को। तब तक हम ट्रेन देखते हैं। ओके भाई सीढ़ियाँ चढ़ो ऊपर। क्या ये क्या हो गया? वो नहीं कह दो कि ये झूठ है यार। वो भाई मैं यहाँ पर अटक गया। नहीं कितनी मेहनत करके मैं यहाँ पर आया हूँ यार, ऐसा कैसे हो सकता है? ओ भाई मैं यहाँ पर फंस गया क्या? अबे डेवलपर वालों देखो यार, यहाँ पर ग्लिच हो गया भाई। कितनी मेहनत करके यहाँ पर आया था यार। ओ यार क्या करूं मैं? अबे कांजो मेरे पास एक ट्रिक है यार, तू बार बार नीचे बैठ खड़ा हो जा, नीचे बैठ खड़ा हो जा, क्या पता ये फिक्स हो जाए। ठीक है यार ये भी मैं करके देख लेता हूँ। ओके नीचे बैठना है, खड़ा होना है, नीचे बैठना है, खड़ा होना है। भाई ये तो काम ही नहीं कर रहा यार, ये काम नहीं कर रहा है, क्या करूँ यार? ओ भाई मैं डिप्रेशन में चला गया। ओके ठीक है बहुत हो गया बहुत हो गया बहुत हो गया। 2 hours later. ओके यार 2 घंटे हो गए हैं, फिर भी अभी तक यहाँ से हम सर्वाइव नहीं कर पाए यार। देख रहे हो यार गजब बेइज्जती है हमारी। ठीक है मेरे को रास्ता मिल गया भाई, करना क्या है? ओके हम गेम को रिस्टार्ट करेंगे, क्या कर सकते हैं और यार। ओके ठीक है हम वापस से आ गए और सारी चीजें हमने ऑलरेडी लगाई दी थी। बस हमारे को चाहिए था ट्रेन का की, जो कि सीक्रेट रूम के अंदर पड़ा है। ओके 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 रुको रुको रुको, नटाली को यहाँ से जाने दो। नटाली मेरा गला खराब हो गया है, सॉरी, और मूड खराब करना नहीं चाहता मैं। कहाँ गई मेरी ट्रेन की? ये रही यार। देख रहे हो भाई पूरा का पूरा गेम मैंने रिस्टार्ट किया यार, रिस्टार्ट। कांजो इसमें रोने वाली क्या बात हो गई? तू एक काम कर यार, सारा गुस्सा नटाली पे निकाल। बाबा वैसे आइडिया बुरा नहीं है भाई। हमारे पास बॉम्ब का ढेर पड़ा है यार। ओके यहाँ पर बहुत सारे माइन बॉम्ब है, चलो एक उठाओ। एक ही काफी है भाई। ठीक है नटाले आजा, ओ नटाली आजा। ठीक है नटाले नटाले। ओके कहाँ गई है? हेलो ओ मेरी प्यारी बहना। ओ भाई ये भूतनी चुड़ैल कहाँ गई? हेलो मैं इसको ढूंढ रहा हूँ तो ये मेरे को मिल नहीं रही है, और ये सामने से आती है मेरे को परेशान करने लगे यार। देख रहे हो भाई देख रहे हो यार। ओके ठीक है नटाले। मेरे को यहाँ पर शोर शराबा करना पड़ेगा यार, ऐसे नटाली यहाँ पर नहीं आएगी। ओके ठीक है यहाँ पर बहुत ज्यादा शोर शराबा करेंगे, उसके बाद नटाली भागती हुई यहाँ पर आएंगी। अब ये आई क्यों नहीं? नटाली वो आ गई नटाली। ठीक है इस माइनिंग बॉम्ब को यहाँ पर फेंक। सॉरी भूतनी चुड़ैल। अब कांजो अंदर से कैसा लग रहा है? बता बता बता। अच्छा लग रहा है बट ये अभी भी चपड़ चपड़ कर रही है भाई। देख रहे हो यार, इसको मैंने बॉम्ब से उड़ाया और अभी भी ये चपड़ चपड़ कर रही है। मेरे को और भी ज्यादा गुस्सा आ रहा है। ओके ठीक है यार मेरे को अंदर से बहुत अच्छा लग रहा है यार, बहुत ज्यादा अच्छा लग रहा है मेरे को। मैं रिलैक्स फीलिंग कर रहा हूँ भाई। ओके हमने बहुत ज्यादा बदला ले लिया भाई, अभी बहुत हुआ यार। अभी हम ट्रेन स्किप करेंगे यार, वरना वापस से यहाँ पर ग्लिच हो जाएगा। ओके इस बार हम आराम से यहाँ से जाएंगे। इतनी खुशी, माय ट्रेन। अबे बस बहुत हुआ यार, वरना वापस से ग्लिच हो जाएगा। कांजो फटाफट चलना। हाँ चल रहे हैं यार, मेरे को ट्रेन की पटरी तो सही से देखने दे। चलो ठीक है। ओके वाह चल यहाँ पर लगा। हो ट्रेन हमारी यहाँ से निकल पड़ी। नटाली कहाँ गई? नटाली वाओ नटाली बाय बाय।
तो चलो यार, फाइनली हमने नाइटमेयर नटाली के दोनों एस्केप कर लिए यार। वैसे आपको ये गेम कैसा लगा यार, कमेंट करके बताना। और अभी टाइम हो गया है शाउट आउट